चलो गाइस शूट आउट दे दूं। अनीश कपूर, थैंक्स फॉर बिग फैन। जतिन एक्स गेमिंग, थैंक यू जतिन एक्स गेमिंग। अगर आप भी चाहते हैं कि आपको भी शूट आउट मिले तो कमेंट कर दीजिएगा और मुझे बता दीजिएगा कि आपको किस टाइप की वीडियो चाहिए, मैं उसके ऊपर वीडियो ले। सब्सक्राइब करें द टेक गेमिंग को कि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे मेरे वीडियो का। हमें बॉडी स्केप करना है तो हमें बॉडी स्केप के लिए पैडलॉक की, गैसोलीन कैन और बहुत कुछ चाहिए होगा, जैसे कि पैडलॉक की, स्पार्क प्लग तो मुझे मिल गया है और भी काम आसान हो गया है। अब मुझे बोट स्टीयरिंग व्हील और बोट की चाहिए कि और तब हमारा स्केप हो सकता है। तो चलो स्पार्क प्लग को पहले लगा जाते हैं, फिर बाकी सामान भी ढूंढते हैं। फोटो का पीस मिल गया ग्रैंडपा की। हेलीकॉप्टर की नहीं चाहिए बॉडी स्केप के लिए, छोड़ो आगे चलते। कई बार इसके पीछे भी होता है बोट स्टीयरिंग व्हील, पर इस वक्त नहीं है। एक और फोटो का पीस। क्लॉक में लेते गए, कुछ नहीं है क्लॉक में। वो रहा ग्रैंडपा। 何お前はもう死ん आ गया बुड्ढा। ग्रैंडपा के फोटो के पीस वैसे तो कोई ज़रूरत नहीं है, फिर भी सिक्योरिटी रूम के पास इसके पीस रख देते हैं कि ऊपर काम आएंगे। रेंच को नीचे लगाना पड़ेगा उसके पैक के पास जो दलदल है उसको बंद करने के लिए। वेपन की मिल गई, उसको बाद में देखते हैं, पहले उन डब्बों को हटा के देखते हैं उसके अंदर क्या है। गैसोलीन मिल गया, इसकी ज़रूरत है हमें। A few moments later.「何お前はもう死んでいる。 तीनों फोटो के पिक्चर मिल चुके हैं हमें।
few moments later. Yeah, boy. अब सभी मरेंगे। आजा आजा, तेरी बैंड बजाता हूँ। A few moments later. आ गया ग्रैंडपा, अब देखते हैं क्या होता है, वो हमें ढूंढ पाता है कि नहीं। अबे नहीं, उसने देख लिया। ओ यार, डेड हॉर्ड आ गया। अब तो कुछ करना ही पड़ेगा इन लोगों का। अब मीट खिला के निकलते हैं उधर से। ओए This is not okay. This needs to stop now. This is cancer. A few moments later. आजा बुड्ढे, मैं उधर से निकल जाऊंगा। अगर आपको हेलीकॉप्टर एस्केप और डोर एस्केप की वीडियो देखनी है तो आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप जाके देख सकते हैं। सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देगा ताकि आपको मेरी हर एक वीडियो का लेटेस्ट अपडेट मिल सके। Time for lunch. Munch, munch. Time for a munch. Crunch, crunch. Munch, munch. Crunch, crunch. Munchy, munchy. Crunchy, crunchy. A few moments later. यह स्टन गन मिल गया, अब देखते हैं। A few moments later. Two hours later.
अब हमारा एस्केप होने वाला है, बस ऑलमोस्ट हो ही चुका है। स्टीयरिंग व्हील भी लग, पैडलॉक को भी लगाते हैं और लीवर को खोल देते हैं। अब चलो बोट की उठा के इंजन स्टार्ट करते हैं।